बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आस्क मुस्लिम टीचर में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। अगर आप हमारे इसी तरह रूहानी इलाज और वज़ाइफ से फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो रेड सब्सक्राइब का जो बटन है इस पर क्लिक कर दीजिए और साथ में नोटिफिकेशन की जो बेल है इसे लाजमी प्रेस करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोज़ आप सबसे पहले देख सकें। जज़ाकल्लाहु खैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका मेज़बान मुफ्ती अबू हसन और उम्मीद करता हूं आप तमाम लोग अल्लाह की रहमत और फजल से खैर आफियत से होंगे। आज का जो वजीफ़ा है या अमल कह लें, बहुत से लोग इस तरह के मैसेज करते हैं कि मरीज़ उनका बड़ा सीरियस पेशेंट है, वेंटिलेटर पे है, तो इस तरह से वो घर वाले बहुत परेशान होते हैं कि किसी तरीके से वेंटिलेटर से उनको हटा दिया जाए और निकल जाए खैर आफियत से। तो उसके लिए एक बड़ा ज़बरदस्त मुजर्रब वजीफ़ा मैं आपको बता रहा हूँ जो मुझे मेरे हज़रत से मिला है, और वो ये है कि मरीज़ को वेंटिलेटर से निकालने का हैरत अंगेज़ अमल। यानी अगर मरीज़ के पास आप जाएंगी, जो अमर आपको मैं बताऊंगा, अगर आप वो करेंगे तो अल्लाह की रहमत और फजल से वेंटिलेटर से वो निकल जाएंगे। ठीक है, उसके लिए करना क्या है मैं आपको बताता हूँ। आप में से कोई भी रिश्तेदार ये जो भी उसको विज़िट करने जाए, वेंटिलेटर के पास जाए, तो आपने क्या करना है, आयतुल कुर्सी, ये आप देख लें, आयतुल कुर्सी आपने पढ़नी है। आयतुल कुर्सी पूरी पढ़नी है, ये मैं लिख रहा हूँ। और जब आप यहाँ पहुँचे, आयतुल कुर्सी के अंदर एक है जुमला ला तअखुज़ुहु, ठीक है, सीनतुं वला नौम, ये देख लें, ला तअखुज़ुहु सीनतुं वला नौम। यहाँ पर जब आप पहुँचे तो इसको आपने 25 मरतबा पढ़ना है। ठीक है, 25 मरतबा पढ़ना है, ये आप देख लें। आयतुल कुर्सी आपने पूरी पढ़नी है, और जब वो उसके बीच में जब यहाँ पहुँचे ला तअखुज़ुहु सिनतुं वला नौम, इसको 25 मरतबा पढ़ के फिर आगे आयतुल कुर्सी मुकम्मल करनी है आपने। ये अमल आपने करना है। ये आपने जब तक आप मरीज़ के पास बैठे हुए हैं ये आप करते रहें, मुसलसल करते रहें। इसकी तादाद मुकर्रर नहीं है। वेंटिलेटर के पास गए और वहाँ पर मरीज़ के पास आपने आयतुल कुर्सी शुरू की, ला तअखुज़ुहु सिनतुं वला नौम 25 मरतबा पढ़ के फिर आगे पूरी आयतुल कुर्सी मुकम्मल करनी है। और जब तक आप वहाँ बैठे हैं तब तक ये पढ़ के उसके मरीज़ के ऊपर फूंकते रहें। ठीक है, ये पढ़कर, ठीक है, ये मैं लिख रहा हूँ, ये पढ़कर मरीज़ पर दम कर दें। ठीक है, तो ये करते रहें, इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द मैं कह रहा हूँ, अगर अल्लाह की तकदीर गालिब ना हो तो बहुत जल्द वेंटिलेटर से मरीज़ बिल्कुल निकल जाएगा और इंशाअल्लाह सेहत भी मिलेगी उनको, खैर आफियत से इंशाअल्लाह वो वेंटिलेटर से निकल जाएंगे। और मैं भी ऐसे जितने भी मरीज़ हों उनके लिए मैं दिल से दुआ करता हूँ। जो भी ये वजीफ़ा पढ़ रहा है उनको ख़ास इजाज़त है, इसकी इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग ये कर सकते हैं। ठीक है, और इसी के साथ साथ बहुत से लोग ये पूछेंगे कि अब नाक़े के दिनों में जिनके पीरियड चल रहे हों वो ना इस हालत में ना करें, अपने नापाकी की हालत में ये ना करें। अगर उनकी हालत ऐसी है, जो उनकी पाकी की हालत है, वही जाके वो लोग ये पढ़ सकती हैं। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ सारी तफसील आपने समझ ली होगी, और मैं दिल से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला जितने भी मरीज़ हैं वेंटिलेटर पर, जो ये सुन रहे हैं, अगर उनके दोस्त अहबाब रिश्तेदारों में से कोई है वेंटिलेटर पर, अल्लाह ताला उनको शिफ़ा कामिला आजिला अता फरमाए। और इसी के साथ साथ दीजिए मुझे इजाज़त, और ये मेरा व्हाट्सअप का नंबर नज़र आ रहा होगा आपको, यहाँ पर जो है ना आप लोग अपने मसाइल डिस्कस कर सकते हैं, लेकिन जैसी ही फुर्सत मिलेगी मैं तभी जवाब दूंगा। ठीक है, तो मुझे इजाज़त दीजिए, तब तक अपना और अपनों का ढेर सारा ख्याल रखें, पड़ोसी के हुकूक़ का ख़ास ख्याल रखें, और मुझे अपनी ख़ास दुआओं में ज़रूर शामिल रखें, और मैं भी आप लोगों को ख़ास दुआओं में ज़रूर शामिल रखूँगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।